हेलो फ्रेंड्स, वेरी गुड इवनिंग। कैसे हैं आप लोग? होप कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हम लोग बात करेंगे रेस्पिरेटरी ट्रैक, सांस लेने की क्रिया, नाक से लेके फेफड़ों तक जो अपना प्रोसेस है, जो हवा हम लोग अंदर लेके जाते हैं उसमें से ऑक्सीजन को अलग कर लेते हैं लंग्स, और कार्बन डाइऑक्साइड उसको बाहर फेंक देते हैं। तो आज इस पे हम लोग बात करते हैं कि ये इन्फेक्टेड क्यों होता है। तो इसको हम लोग बांटेंगे दो भागों में, URTI, LRTI। URTI अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन, यानी कि गले, वोकल कार्ड, जहां से अपनी आवाज पैदा होती है उससे ऊपर का पोर्शन URTI। चलिए स्टार्ट कहां से करते हैं? नाक से, नोज से। नोज में क्या क्या प्रॉब्लम आती है? साइनस, जिसे हम लोग जुकाम, नाक से पानी बहना, नाक बंद हो जाना, छींके आना, नेजल प्रॉब्लम। साइनस, पानी बहना, नाक बंद हो जाना, छींके आना, सिर दर्द होना, बॉडी एक होना, साइनस। दूसरी इसमें क्रॉनिक प्रॉब्लम होती है। जिन पेशेंट को साइनस कंटिन्यूसली बहुत देर से रह रहा है, उनका नाक का मास थोड़ा बढ़ना शुरू हो जाता है, आइदर लेफ्ट साइड और राइट साइड, और कई पेशेंट का दोनों साइड से। और रेगुलर उनको स्नीजिंग, रेगुलर उनका नाक से पानी बहना, हाथ में हमेशा उनके हैंकी रहेगा। जितना भी वो ट्रीटमेंट मर्जी कर ले, टेम्परेरी ठीक हो जाता है, दोबारा रीअक्रेंस होती रहती है। उसका जो परमानेंट ट्रीटमेंट है वो है सर्जरी। पॉलीपस को या तो ओपन कट सर्जरी से, या फिर इलेक्ट्रिक शॉक लगा के उसको जला दिया जाता है मांस को, या फिर मेडिसिन से। मैं तो भाई इसको कभी सर्जरी एडवाइस नहीं करता हूं पेशेंट्स को, क्योंकि इसकी रीअक्रेंस है। मुझे याद है मेरे पापा के पास मेरे ही एक टीचर वो आया करते थे, उनको ये प्रॉब्लम थी। मुझे याद है उनका नाम था मास्टर कमल दास जी, और मेरे पापा ने 3 बार उसकी सर्जरी करवाई थी पॉलीपस की, लेकिन वो दोबारा फिर उनको हो जाता था, फिर प्रॉब्लम आ जाती थी। तो मैं तो इसके लिए आयुर्वेद का एक बड़ा प्यारा प्रोडक्ट है, मैंने आपसे वादा किया था कि मैं कोई मेडिसिन नहीं बताऊंगा। ये इसलिए बोल रहा हूं कि इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है और हर एक को सूट कर जाता है, और मुझे इसके क्लिनिकल रिजल्ट बहुत अच्छे मिले हैं। एक तो आयुर्वेद में एक ऑयल है, दैट इज नोन एज षड बिंदु तेल। षड बिंदु तेल, इसको नाक में डालना है। और एक टैबलेट आती है महालक्ष्मी विलास रस। महालक्ष्मी विलास रस। लेकिन आयुर्वेद में एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैंने पढ़ी, पान और अनुपान, मतलब कितनी मात्रा में और किस चीज के साथ। मान लीजिए कोई दवा है, वो दूध के साथ, कोई पानी के साथ, कोई शहद के साथ, कोई क्रीम के साथ, कोई मक्खन के साथ। ये आयुर्वेद में लिखा हुआ है। जो इसका लिखा है महालक्ष्मी विलास रस का, तो इसका एक यूनिक सा तरीका है। मेरे पास बहुत पेशेंट लाइफ में ऐसे मिले हैं जिनको जब मैंने लिखा, प्रिस्क्राइब किया, तो उन्होंने कहा सर इसको बहुत यूज किया लेकिन रिजल्ट नहीं मिले। तो मैंने कहा कैसे खाते थे? 2-2 गोली दिन में 3 बार पानी के साथ, 2-2 गोली 2 बार दूध के साथ, कोई किसी तरह को किसी तरह। एक्चुअल इसका तरीका क्या है? ताबूल पत्र, यानी कि पान का पत्ता। पान पत्ता लेके उसको साफ करके उसमें थोड़ा हनी लगा लेना है। जैसे वो पान वाला कत्था और चूना नहीं लगाता है, थोड़ा उसमें हनी लगा लेना है, और इस 2 गोली को लेके क्रश करके पीस के उस पे डाल देना है
और पान की तरह ही चूसना है, चबाना है। बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं। क्रॉनिक से क्रॉनिक साइनस और पॉलीपस, मुझे इसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं। बाकी अपनी बॉडी वेरी करती है भाई, अलग अलग, हर आदमी की मेटाबॉलिज्म अलग अलग है। एलोपैथी में हम लोग ड्रॉप्स वगैरह देते हैं, एंटी एलर्जिक देते हैं। ये नाक से हम लोग शुरू हुए, अब हम लोग कहां पर आ गए? नीचे। नीचे क्या है? टॉन्सिल्स, टॉन्सिलाइटिस, गला, सोर थ्रोट, गले का दर्द होना, कुछ खाते समय, स्वेलो करते समय पेन होना, जैसे जख्म हो गए हो। और जब डॉक्टर टंग डिप्रेशन से आपकी टंग को दबा के फिजिकली एग्जामिनेशन करता है तो आपके दोनों टॉन्सिल्स सूजन में आए होते हैं, बड़े बड़े हो जाते हैं, सूज जाते हैं, टॉन्सिलाइटिस कहते हैं इसको। देन फ्रंजाइटिस, नीचे जहां पर वोकल कार्ड है वहां पर आकर सूजन आ जाती है, इंफेक्शन हो जाती है, और उसमें क्या निशानी मिलती है? लॉस ऑफ वॉइस, आवाज का बहुत भारी हो जाना, बोलने में दिक्कत आना, ठीक से नहीं बोल पाना, ये प्रॉब्लम आती है। ये मैंने कवर किया, URTI डोज कवर किया, जिसमें साइनस, पॉलीपस, थ्रोट में टॉन्सिलाइटिस हो गया, फ्रंजाइटिस हो गया, जिसमें सोर थ्रोट और लॉस ऑफ वॉइस। अब हम लोग थोड़ा नीचे आते हैं। अब नीचे आके यहां पर एक विंड पाइप, इजी लैंग्वेज में हवा वाली नाली, जिसको ट्रैकिया कहा जाता है, यहां से चलते हुए दो भागों में बांटती है। दो ट्यूब इसमें से निकलती हैं, ब्रोंकियल ट्यूब्स दो, एक राइट एक लेफ्ट। जाती कहां पर है? लंग्स में। लंग्स हमारा वाइटल ऑर्गन है, जो 5 वाइटल ऑर्गन है अपनी बॉडी के, ब्रेन, हार्ट, किडनी, लिवर और लंग्स। ये इतना डेलिकेट है, इतना सॉफ्ट है कि भगवान ने इसको कवर करने के लिए एक शिकंजा बना दिया। रिब्स, ये हड्डियां, इनके नीचे इसकी प्रोटेक्शन दी गई है। ये रिब्स, ये इसको प्रोटेक्ट करती हैं। मुझे याद है, मैंने करीब 15 दिन पहले एक इंटरव्यू देखी, एक डॉक्टर साहब थे, HOD, हेड ऑफ डिपार्टमेंट पल्मोनरी, छाती के रोगों के, किंग जॉर्ज मेडिकल कॉलेज लखनऊ के। उनकी एक बात मुझे जो समझ में आई, जो मैंने सीखी, जो इंप्रेशन था उनका, वो कहते आज से 32 साल पहले जब मैं प्रैक्टिस में आया, उस टाइम पर 95 लोगों के, 95% के जो लंग्स हैं, फेफड़े हैं, ये पिंक कलर के होते थे। पिंक, जो इसका नेचुरल ओरिजिनल कलर पिंक। कोई 5% पेशेंट जिनके फेफड़े, लंग्स ब्लैकिश हो जाते थे, और हम लोग तभी कहते थे ये चेन स्मोकर है, या ये चिमनी भट्टे पे काम करता है, या ये किसी ऐसी फैक्ट्री में काम करता है जहां पे धुआं बहुत ज्यादा है जो इसके अंदर जा रहा है। आजकल 10 साल से नीचे बच्चों का भी उन्होंने बताया, और ऊपर तो वो कहते हैं कि अब रिवर्स हो चुका है। अब 85+ के लंग्स यंग एज में ही ब्लैक हो चुके हैं। कारण पॉल्यूशन, कॉज पॉल्यूशन। लाइफस्टाइल हमारा ठीक नहीं रहा, पॉल्यूशन के कारण ये लंग्स की इंफेक्शन हो रही है। चलिए हम लोग अब आते हैं ब्रोंकियोल्स पे। दोनों फेफड़ों में दोनों ट्यूब गई, और ये ट्यूब अंदर जाकर फेफड़ों में छोटे छोटे होल एक ट्री की तरह फैल जाते हैं। जैसे ट्री होता है, इसकी ब्रांच यहां से निकली, इधर ब्रांच निकली, उसकी ब्रांच इधर निकली, इधर ब्रांच, जिसको कहते हैं ब्रोंकियोल्स। उनका काम होता है
ऑक्सीजन को अब्सॉर्ब करना, कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सहेल करना, बाहर फेंकना। ये दोनों फेफड़े अपने ये ब्रोंकियल ट्री से भरे होते हैं। अब इनमें प्रॉब्लम क्या आती है, किस तरह की इंफेक्शन होती है? एक्यूट ब्रोंकाइटिस पहली इंफेक्शन, जब लंग्स में इंफेक्शन होती है, गले में म्यूकस आ जाता है। सबसे पहले इंफेक्शन अपर आई, अपर इंफेक्शन, गले में म्यूकस आया, वो इंफेक्शन नीचे गई, उसने ब्रोंक्यूल्स में इंफ्लेमेशन पैदा कर दी, सूजन पैदा कर दी, सांस लेने में दिक्कत, कफ का प्रोड्यूस होना, चेस्ट में पेन होना। फिजिकली एक डॉक्टर जब एग्जामिन करता है तो खांसी ऐसी आना कि ऐसे लगना जैसे छाती में सीटियां बज रही हैं। और जब हम स्टेथो लाके एक डॉक्टर चेक करता है तो कैसी साउंड उसको सुनाई देती है, जैसे एक नया नोट 100 का 100 का नोट हम लोग ले ले, बिल्कुल नया, गट्टी में से, एकदम गुड्डी में से उसको लेके ऐसे क्रश करते हैं, वो कट की जो आवाज आती है वैसी साउंड हमारे लंग से प्रोड्यूस होती है। और जब पेशेंट खांसता है तो ऐसे लगता है कि अंदर जैसे सब कुछ हिल रहा है, इतना कफ अंदर जमा हो जाता है, इतना म्यूकस अंदर जमा हो जाता है जो बाहर नहीं निकलता है। अंदर सूजन हो जाती है पूरे ब्रोंक्यूल्स में, सांस लेने में दिक्कत, फीवर, खांसी, चेस्ट पेन, ये सारी प्रॉब्लम इससे आती हैं। क्या हुई पहली प्रॉब्लम? एक्यूट ब्रोंकाइटिस। उसके बाद ब्रोंकियोलाइटिस। ये ब्रोंकोलाइसिस क्या चीज है? ये तो अपने ब्रोंक्यूल्स में आपके इंफेक्शन होगी, जो कि आपका ट्री है, जो आपकी अंदर पाइप जा रही है, जो आपका ब्रोंकिया अंदर जा रहा है। लेकिन जब इंफेक्शन डीप चली जाती है और जो लाखों के संख्या में छोटे छोटे जो एक कैविटीज बनी हुई हैं आपके लंग्स में, बहुत छोटी छोटी कैविटी जो मैं ब्रोंक्यूल्स कह रहा हूं आपको, जब उसमें इंफ्लेमेशन हो जाती है, उसमें फ्लूइड हो जाता है, तब होता है ब्रोंकियोलाइटिस। अब आ जाते हैं इंफेक्टेड पे। इंफेक्शन ये हो गई आपके ब्रोंक्यूल्स की प्रॉब्लम। जब कोई बैक्टीरिया अपनी बॉडी में असर कर जाता है, जैसे स्ट्रेप्टोकोकस, तो वो लंग्स में जाके अटैक करता है। बीमारी को कहते हैं निमोनिया। सिम्टम, निशानियां, बुखार होना, खांसी, सांस लेने में दिक्कत, कफ का जमा होना, छाती में जकड़न, छाती में दर्द होना, ये सारी निशानियां हैं निमोनिया की। कभी सर्दी लगना, कभी गर्मी लगना शुरू हो जाना, और बॉडी टेम्परेचर राइज कर जाता है क्योंकि फीवर होता है। अब मैं फीवर के बारे में दो बातें कह देता हूं। व्हाट इज फीवर? फीवर इज नॉट इटसेल्फ ए डिजीज। बुखार कोई बीमारी नहीं है, ये बीमारी का सिम्टम है, एक निशानी है। जब अपनी बॉडी पे कोई वायरल या बैक्टीरियल अटैक होगा, तब अपनी बॉडी का टेम्परेचर राइज करेगा, उसको हम लोग कहते हैं फीवर। अब डॉक्टर को डायग्नोज करना होता है, बाकी सब सिम्टम देखते हुए ये किस कारण बॉडी का टेम्परेचर राइज किया और कौन सी बीमारी हो सकती है। मलेरिया के सिम्टम, टाइफाइड के सिम्टम, निमोनिया के सिम्टम, हर चीज के सिम्टम लेके फिर डॉक्टर डायग्नोज करता है। निमोनिया के बारे में मैंने आपको बता दिया कि ये एक बैक्टीरियल प्रॉब्लम है जो स्ट्रेप्टोकोकस नाम के बैक्टीरिया के अटैक से अपने लंग्स में इंफ्लामेशन, सूजन
और ब्रंक्यूल्स में पस और फ्लूइड इकट्ठा कर देती है, जिससे सांस लेने में दिक्कत, खांसी और चेस्ट में पेन रहता है। अब आते हैं हम COPD, क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज। जब एक आदमी के लंग्स वीक हो जाते हैं, बार बार इंफेक्शन होती है, स्मोकर्स हो सकते हैं, कोई फैक्ट्री में काम करने वाले आदमी हो सकते हैं, कोई ओल्ड इलनेस हो सकती है, किसी कारण अगर छाती में बार बार, लंग्स में बार बार इंफेक्शन हो जाती है, तो ब्रोंकियोल जो है उनमें छोटी छोटी गांठें बन जाती हैं और सांस लेने में दिक्कत होती है, और इसको कहते हैं क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज। क्लियर? देन पल्मोनरी ओडिमा। ओडिमा किसे कहते हैं? एक तरह की सूजन। जब बार बार खांसने से, बार बार इंफेक्शन होने से, रिपीट इंफेक्शन होने से अपने जो लंग्स के मसल्स हैं, जब लंग के मसल्स में ट्रैक्शन हो जाती है और उनमें सूजन आ जाती है, तब उसको कहते हैं पल्मोनरी ओडिमा। देन एस्थमा, दमा। बड़ा हम लोगों ने सुना, बहुत केसेस आते हैं, एकदम श्वास लेने में दिक्कत आ जाना, तेज तेज सांस चलना, बहुत दिक्कत आना। ये जो एस्थमा है ये दो तरह का है। एक, मैं तो तीन तरह के कहूंगा। बहुत लोग को जब सीजन चेंज होता है, सीजनल एक्सपोजर होता है, तो ये प्रॉब्लम आती है, खास तौर पे छोटे बच्चों में या ओल्ड एज पेशेंट में जिनकी इम्यूनिटी बहुत लो है। देन एलर्जिक, किसी चीज से एलर्जी होना, दैट मे बी डस्ट पार्टिकल, दैट मे बी स्मोक, चाहे वो धुआं हो, गर्दा हो, मिट्टी हो, परफ्यूम हो, अगरबत्ती का धुआं हो, तो गंदगी की स्मेल लो, फाउल स्मेल लो, कई बार कोई पर्टिकुलर चीज खाने से, कई लोगों को किसी फ्रूट से, किसी दाल से, कई लोगों को दही से एलर्जी होती है, नींबू से एलर्जी होती है, उससे ये प्रॉब्लम आ जाती है। सीजनल एक्सपोजर एंड एलर्जिक। एलर्जिक का तो भाई एक ही ट्रीटमेंट है, रूल आउट द फैक्ट है, नो डाउट। उस टाइम पे हमें ब्रोंकोडायलेटर भी देना पड़ता है पेशेंट को, इटोफाइलिन, थियोफाइलिन, ताकि सांस जो है वो स्मूथ हो जाए और जो लंग्स के मसल्स हैं वो ठीक तरह से रिलैक्स हो जाए और ब्रोंक्यूल्स अपना काम करना शुरू कर दे। इसमें हमको कार्टिस्टीरोड भी देना पड़ता है, जैसे डेक्सामेथासोन, बीटामिथासोन, बीटामिथासोन सोडियम, बीटामिथासोन पोटेशियम, कैनाकॉट, एस्कॉर्लिन, हाइड्रोकार्टिसोन। कई बार तो हमारे साथ ऐसा होता है कि डिलीवरी करके जैसे ही बच्चा डिलीवर हुआ, न्यूली बॉर्न बेबी, उसके लंग्स में इंफेक्शन, कई कारण हो सकते हैं, मां के पेट में बच्चे के इंफेक्शन होने के कई कारण हो जाते हैं। और अभी न्यूली बॉर्न बच्चा है और सांस लेने में दिक्कत, लिप्स ब्लू हो जाते हैं, नेल ब्लू हो जाते हैं, टंग ब्लू हो जाती है, तो हमें उसी टाइम पे हाइड्रोकार्टिसोन, इवन के अम्बिलिकल कॉर्ड में, क्या कहते हैं इसको, वो जो हमारे नाभि के साथ, मां के पेट के साथ जो ट्यूब जुड़ी होती है, जिससे बच्चे को खाना मिलता है, जिससे बच्चा पलता है, उस कॉर्ड में, अम्बिलिकल कॉर्ड में हम लोग इंजेक्शन पुट कर देते हैं इमीडिएटली, और इमीडिएटली स्पॉट मिलता है और उसके लंग्स रिलैक्स हो जाते हैं। उनको प्रॉपर ऑक्सीजन लेने में प्रॉब्लम नहीं होती।
तो एस्थमा एलर्जिक भी हो सकता है, सीजनल एस्थमा हो सकता है, हेरिडिटी में भी मैंने देखा है। बहुत पेशेंट्स की हेरिडिटी में लंग्स वीक होते हैं, उनको किसी ना किसी चीज से एलर्जी होती है, सांस लेने में दिक्कत, बहुत तेजी से सांस, बहुत मुश्किल से सांस लिया जाता है, खांसी, वूप, आवाज आना खांसी के साथ, वूपिंग होना, सो एस्थमा। ट्यूबरक्लोसिस, जिसको इजी लैंग्वेज में हम लोग टीबी कह देते हैं, जिसमें भी बैक्टीरियल अटैक होता है। इस पे माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस नाम का एक बैक्टीरिया लंग्स में अटैक करता है। पहले तो मैं एक मिथ जो है वो दूर कर दूं, बड़े मैंने गांव में देखे कुछ डॉक्टर्स, जब ब्रोंकाइटिस सीवियर हो जाता है या एलर्जिक ब्रोंकाइटिस होता है, इवन यूआरआई में भी जब ड्राई कफ भी होती है लेकिन वो रीअक्रस हो रही है, बार बार हो रही है, तो क्या कहते हैं, इसका ट्रीटमेंट करवा लो वरना खांसी पुरानी हो गई तो टीबी हो जाएगी। खांसी पुरानी हो गई टीबी हो जाएगी ये नहीं, हां खांसी अगर पुरानी हो चुकी है, बार बार हो रही है, तब चेक कीजिए कहीं ये टीबी तो नहीं, कहीं ये इस बैक्टीरिया ने आपके लंग्स पे अटैक तो नहीं कर दिया। जब भी आपके लंग्स पे अटैक करता है, अंदर छोटी छोटी कैविटीज बना देता है, छोटी छोटी कैविटीज पूरे लंग को खराब कर देता है, कैविटीज बन जाती हैं और उन कैविटी में सूजन आ जाती है, फ्लूइड आ जाता है, सांस लेने में दिक्कत होती है, क्रॉनिक खांसी होती है, वेट लॉस होता है, इवन ये नर्वस सिस्टम तक को टच कर, वेट लॉस हो जाएगा पेशेंट का, हमेशा फीवर रहेगा। और इस बैक्टीरिया को ठीक करने के लिए और कैविटीज को हील करने के लिए 9 मंथ लग जाते हैं। 9 महीने हम लोग मेडिसिन खिलाते, एलोपैथी मेडिसिन की बात कर रहा हूं, 9 मंथ, तब जाके वो कैविटी हील होती है। कैसे हम लोग डायग्नोज करते हैं भाई? अब कैसे पता चलेगा कि ये ब्रोंकाइटिस है, ये निमोनिया है या ये ट्यूबरक्लोसिस है? एक तो फिजिकल एग्जामिनेशन हो गया कि हम लोगों ने स्टेथो से देखा, छाती की आवाज सुनी, गला देखा, लंग्स को देखा कि कहां पर क्रैक्स हैं, फिजिकल एग्जामिनेशन। उसके बाद अगर तो वायरल इंफेक्शन है यूआर में, जैसे कोविड-19 कोरोना आया था, दैट वाज वायरल, इन्फ्लुएंजा फ्लू दैट इज वायरल, उसके लिए नाक का स्वैब लिया जाता है या गले का स्वैब लिया जाता है, उसको लैब में चेक करके देखा जाता है। अगर तो वायरस है, देयर इज नो नीड ऑफ एनी एंटीबायोटिक्स। अगर उस टाइम पे पेशेंट एंटीबायोटिक्स लेता है तो वो फायदे की जगह पे नुकसान होगा, 100% नुकसान होगा। सोर थ्रोट है, हॉट सलाइन गार्गल्स, गर्म पानी में नमक डाल के अगर आप गरारे करते हैं मेडिसिन के साथ साथ, ये आपकी इंफ्लामेशन को, सूजन को, टॉन्सिलाइटिस की कम करने में हेल्प करता है। अब जब लंग्स में आते हैं तो देखते हैं निमोनाइटिस, निमोनिया की मैंने बात की, इसके लिए हम लोग टेस्ट करवाते हैं। कौन सा टेस्ट? सबसे पहले तो ब्लड का टेस्ट करते हैं, हीमेटोलॉजी, सीबीसी। इससे हमें यह पता चल जाता है कि बॉडी में टीएलसी और डीएलसी की क्या रेशियो है, कितना बढ़ चुका है, इंफेक्शन किस लेवल तक जा चुकी है। उसके बाद एक्सरे, चेस्ट का एक्सरे करके देखते हैं कैविटी फॉर्म हुई है या कितनी हो चुकी है या कितनी क्रॉनिक हो चुकी है, कितनी इंफ्लामेशन है उसमें। तीसरा, हम लोग बलगम का टेस्ट लेते हैं, AFB फॉर स्पूटम, बलगम कफ, जो आपके लंग से होकर कफ आती है, उस कफ का कल्चर किया जाता है। कई बार उस कफ में ब्लड भी आ जाता है अगर क्रॉनिक इंफेक्शन हो चुकी है। निमोनाइटिस में, निमोनिया में भी आएगा, टीबी में भी आएगा।
लेकिन निमोनिया जो है ये आपको 7 से लेकर 10 दिन में बिल्कुल चेकआउट हो जाएगा, और टीबी आपकी 9 मंथ लेगी रिकवर होने में। रिजल्ट आपको फर्स्ट मंथ मिल जाते हैं मेडिसिन से, लेकिन इसको क्योर होने में मिनिमम 9 मंथ का कोर्स होता है। क्लियर? निमोनाइटिस और निमोनिया और टीबी में इनके कौन कौन से टेस्ट हैं, कैसे डायग्नोज किया जा सकता है। अब उसके बाद आ जाइए आप पल्मोनरी एफ्यूजन, इसको हम लोग कहते हैं प्लूर्सी। जब कॉक्स पुरानी हो जाती है, डीप कैविटीज बन जाती हैं, या इंफेक्शन इतनी सीवियर होती है कि कैविटी लंग्स की बहुत डीप बन जाती है, उसके टिश्यूज को डैमेज कर देती है, और उसमें पस और फ्लूइड्स जमा होने शुरू हो जाते हैं। पस जमा होनी शुरू हो गई लंग्स में, सांस लेने में दिक्कत, फीवर, पीएलसी चेक करवाई तो इंफेक्शन बढ़ी हुई है, बहुत प्रॉब्लम आ रही है, दर्द होता है छाती में। टेस्ट करते हैं एक्सरे, एक्सरे में पता चल जाएगा कि कितना। लंग्स के 3 हिस्से हम बांटते हैं, सुपीरियर, ऊपर वाला पोर्शन को सुपीरियर कहते हैं हम लोग, नीचे वाला जो हो गया ये मिडल हो गया, उसके नीचे इंफीरियर हो गया। 3 हिस्सों में इसको बांट देते हैं, 3 हिस्सों में। और आप जो इंफीरियर पोर्शन है, नीचे वाला लंग्स का पोर्शन है, वहां पर देखेंगे पस जमा होनी शुरू हो चुकी है। दैट इज प्लूर्सी, दैट इज एफ्यूजन। एंटीबायोटिक देना पड़ता है, एंटी ट्यूबरकुलोसिस ट्रीटमेंट देना पड़ता है, और बहुत कुछ पेशेंट्स को ड्रेन करना पड़ता है। ड्रेन करने के 2-3 तरीके होते हैं। अगर तो एफ्यूजन थोड़ा है, हमने स्कैन किया, सीटी किया, पता चला कि इसमें 100 ml या 200 ml, आइडिया कितना, सीटी ने बताया कि 200 ml इसमें पस है, तो डॉक्टर सिरिंज से इंजेक्ट करके इस पस को ड्रेन कर लेते हैं। अगर पस ज्यादा है, इंफेक्शन ज्यादा हो चुकी है और लगातार बढ़ती जा रही है, तो फिर हम लोग यहां पे ड्रेन करके लंग्स में एक पाइप लगा देते हैं, एक आउटलेट बना देते हैं, जिससे आपके लंग्स के लोअर पोर्शन से वो पस जो है वो बाहर आनी शुरू हो जाती है। मेडिसिन अपना काम करना शुरू कर देती है, नई पस बननी बंद हो जाती है, इंफेक्शन रिकवर होनी शुरू हो जाती है, पेशेंट ठीक हो जाता है। क्लियर? एम्फिसिमा ये क्या है? जब ब्रोंक्यूल्स में इंफ्लेमेशन हो गई, ब्रोंक्यूल्स में इंफेक्शन हो गई, वो अपना काम फिल्टर का पूरा नहीं कर रहे हैं, ये फिल्टर है, नहीं कर पा रहे हैं। जब वो कार्बन डाइऑक्साइड को, ऑक्सीजन को तो इनहेल कर लिया, अब जो कार्बन डाइऑक्साइड निकली उसको बाहर नहीं फेंक पा रहा है, वो लंग्स में रुक रही है, होंठ नीली हो जाती है, नेल्स नीली हो जाते हैं, टंग पे नीले निशान आ जाते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड की टॉक्सिसिटी बॉडी में बढ़ जाती है। दैट इज एम्फिसीमा। देन पल्मोनरी फाइब्रोसिस, जब बहुत डेंस पस अंदर जमा हो जाती है, लंग्स को स्पॉइल कर देती है, जो लंग्स के टिश्यू हैं वो वीक हो जाते हैं, तो एक फाइब्रोइड टाइप पे फाइबर्स बन जाते हैं, लंग्स प्रॉपर काम नहीं कर पाता, अपनी स्ट्रेंथ वीक कर जाता है। देन कैर्सिनोमा, जब लास्ट स्टेज पे लंग्स इतना ज्यादा बर्बाद हो गया कि उसके अंदर ट्यूमर बन गया, जो बैड टिश्यूज है उनके इकट्ठे होके एक गांठ बन गई, एक ट्यूमर फॉर्म हो गया लंग्स में। दैट इज लंग्स कैंसर। तो हम लोगों ने क्या बात की? 2 तरह का इंफेक्शन, अपर और लोअर।
क्यों होता है बात की, और इनके सिम्टम क्या है, निशानियां क्या है। एक इसमें प्रॉब्लम और, मैंने आपसे जो बात की इसके कॉजेज मैंने बताया, एलर्जिक कॉजेज बताया, बैक्टीरियल अटैक हुआ, वायरस अटैक हुआ, बहुत कम केसेस में फंगल अटैक भी होता है। फंगल, मान लीजिए कोई पर्सन ऐसे गोदाम में काम कर रहा है जहां पर गेहूं सड़ चुका है, ऐसी जगह काम कर रहे हैं, फल जो है, फ्रूट है, सब्जियां हैं, सड़ रही हैं, प्लांट्स डिकेड हो रहे हैं, फर्मेंटेशन हो रही है, संधान हो रहा है, ईस्ट है, फंगस है, फफूंदी है। अगर वो इनहेल हो गई, अगर वो अंदर चली गई, उसने लंग्स में इंफेक्शन कर दी, दैट इज फंगल इंफेक्शन। बहुत कम पेशेंट में मिलती है, लेकिन सबसे ज्यादा सीवियर और खतरनाक होती है, जिसमें निशानियां तो यही होती हैं, लेकिन ट्रीटमेंट करते समय हमें एंटी फंगल ट्रीटमेंट साथ में देना पड़ता है। क्लियर? ये रेयर होती है, बहुत कम होती है। ये सिम्टम मैंने आपको बताए सारे, सांस लेने में दिक्कत, खांसी, गला दर्द, बुखार, कभी सर्दी लगना, चिल स्टेज, स्वेटिंग स्टेज, छाती में दर्द, कफ। अब कफ को जब हम लोग फिजिकल एग्जामिनेशन करते हैं तो पेशेंट की हिस्ट्री लेते हुए देखते हैं जो कफ आपका बाहर निकल रहा है वो किस तरह का है। अगर तो आपका जो कफ निकल रहा है वो व्हाइट है, झाग जैसा है, पानी जैसा है, सफेद रंग का है, इट मीन इट इज वायरल अटैक। इसमें एंटीबायोटिक की कोई जरूरत नहीं है। अगर ये ग्रीनिश है, पेलिश है, ग्रेइश है और स्टिकी है, जब पेशेंट उसको थूकता है तो स्टिक हो जाता है, दैट इज बैक्टीरियल, वो बैक्टीरियल है। क्लियर? अब डायग्नोज मैंने बताया, पहले हम लोग फिजिकल डायग्नोज करते हैं, स्टेथो से, अपनी आंखों से, थर्मामीटर से, स्वैब से, आफ्टर दैट पैथोलॉजिकल, लैब में ब्लड टेस्ट, स्वैब टेस्ट, बलगम टेस्ट, देन रेडियोलॉजी, एक्सरे, सीटी स्कैन और एमआरआई। एमआरआई में हमें डीप में जाके पता चल जाता है कि कौन से मसल ज्यादा इफेक्ट हो चुके हैं, किनकी टेंडरनेस लूज हो चुकी है और कहां इंफेक्शन ज्यादा हो चुकी है। अब इसके प्रिवेंशंस क्या है, कैसे बचा जा सकता है? सबसे पहले तो वायरल से बचने के लिए हमें सिखाया, कोरोना ने बहुत कुछ सिखा दिया, कोविड ने, एक वायरस था ये। सबसे पहले आप मास्क यूज कीजिए, फेस मास्क। देन ये कौन सी इंफेक्शन है मैंने बताया, ड्रॉपलेट इंफेक्शन। ये जो मैं चेस्ट की इंफेक्शन आपको बताई मैंने, यूआरसी की, अपर रेस्पिरेटरी की, ये ड्रॉपलेट इंफेक्शन, ये हवा में ट्रांसफर होने वाले वायरस। कैसे? मैंने छींका, मेरा वायरस हवा में आया, मेरे पास जो खड़ा आदमी इंफेक्टेड हो गया। मैंने खांसा, एक पेशेंट ने खांसा, उसका वायरस बाहर आया, दूसरे आदमी पे इंफेक्ट कर गया। मास्क यूज कीजिए। अब एक इंसान इंफेक्टेड है, उसमें वायरस का अटैक है और उसने किसी चीज को टच कर लिया, बाहर आप स्कूटर खड़ा है, बाहर बाइक खड़ा है, आपने बाइक को टच कर लिया, उसी तरह आपने उसको टच किया उस ऑब्जेक्ट को, और वो आपके हाथ गलती से आपके नाक और मुंह पे लग गए, आप भी इंफेक्टेड हो गए। ये ड्रॉपलेट इंफेक्शन है, हवा से फैलने वाली इंफेक्शन है, वायरल की जो है। सो सैनिटाइज कीजिए अपने आप को। थोड़ी थोड़ी देर बाद, सारे ऑब्जेक्ट तो हम लोग साफ नहीं कर पाते, डोर का हैंडल है, टेलीफोन है, ये चीजें हम लोग सारी चीजें नहीं साफ कर पाएंगे। तो करना क्या है कि अपना हाथ जो है इसको बार बार आप सैनिटाइज कीजिए, वॉश कीजिए, ताकि ये वायरस से बचा रहे। ऑब्जेक्ट पे हाथ लगने के बाद ये आपके अंदर इंसर्ट ना कर जाए। अवॉइड स्मोकिंग।
स्मोकिंग से हमेशा बचना है, और खास तौर से पैसिव स्मोकिंग। बड़े लोग कहते हैं मैं तो सिगरेट पीता नहीं, मुझे ये प्रॉब्लम कैसे हो गई? अरे भाई, आप सिगरेट नहीं पी रहे हो, जो आपके पास में बैठ के आदमी पी रहा है 10 फुट दूर आप पे बैठा, लेकिन आप पे नुकसान उसकी स्मोकिंग का जितना एक सिगरेट उस आदमी को नुकसान करेगी जो सिगरेट पी रहा है, उससे 10 गुना नुकसान आपको करेगी जो पास में बैठा हुआ है। पैसिव स्मोकिंग, फैक्ट्री, धुआं, चिमनी है, इससे भी आप डस्ट से बच के रहिए आप। और दूसरा मैंने बताया कि ये एक दूसरे से होती है, तो थोड़ा डिस्टेंस रख के बात कर लीजिए, थोड़ा डिस्टेंस रख लीजिए। अवॉइड शेक हैंडिंग, हैंड शेक करना थोड़ा अवॉइड कर दीजिए। नमस्ते करना ज्यादा सुविधाजनक रहेगा अगर इस बीमारी से बचना है तो। एस्थमा के पेशेंट, उनको एक इनहेलर दिया जाता है जो ब्रोंकोडायलेटर होता है, जैसे कि टर्बुटालाइन सल्फेट, ब्रोमहेक्सिन, कोई भी एक कॉम्बिनेशन, ताकि ऑफ एंड डाउन हो। वो बाहर भी हैं, टूर पे भी हैं, मोबाइल भी हैं, उस टाइम कैसे डॉक्टर पास जाएंगे, कैसे इंजेक्शन लगवाएंगे, मेडिसिन को अवॉइड करते हुए ओरली लेने की बजाय वो फिर वेपर्स के लिए इनहेलर यूज करते हैं। दैट इज मोर सेफर। अगर एक्यूट है, अभी क्रॉनिक नहीं है, स्टार्टिंग है, या एक्यूट एस्थमा है, या ब्रोंकाइटिस एक्यूट है, उसमें इनहेलर लिया जा सकता है, वेपर्स लिए जा सकते हैं। अब मैंने आपको प्रिवेंशन बताई, इसकी प्रिवेंशन क्या है, कैसे से बचा जा सकता है। अब आ जाते हैं इसके ट्रीटमेंट पर। इसका ट्रीटमेंट क्या है? अगर तो वायरल है तो सिम्टोमेटिकली, जैसे बुखार हुआ, एनाल्जेसिक, एंटीप्रियाटिक, जैसे डॉक्टर पैरासीटामोल, अनाल्जिन एंड निमोसेलाइट, कोई भी मेडिसिन जो एनाल्जेसिक एंटीप्रियाटिक करती है वो दी जाती है ताकि फीवर डाउन हो जाए। देन एंटी एलर्जिक, सिट्राजिन, लिवोसिट्राजिन, लोरेटाडिन, फैक्सोफिनाडिन, काफी एंटी एलर्जिक, कैनाकॉट, काफी एंटी एलर्जिक रेंज हमारे पास है जो डॉक्टर सिलेक्ट करता है आपकी बॉडी के हिसाब से और आपको दिया जाता है। अब आ गया गला बहुत पेन हो रहा है, टॉन्सिलाइटिस भी हो गया साथ में, एंटी इंफ्लामेटरी, सूजन को कम करने की दवा, डाइक्लोफेनाक है, सोडियम है, पोटाशियम है, सूजन को कम करने की। अब जो सूजन अंदर में आ गई है, जो ब्रोंक्यूल्स में इंफ्लामेशन हो गई है, जो ट्रैक में इंफ्लामेशन हो गई है, उस पे मसल वाली एंटी इंफ्लामेटरी काम नहीं करेगी। वहां पर डॉक्टर को सिलेक्ट करके कॉर्टिकोस्टेरॉइड देना पड़ता है, डेक्सामेथासोन, प्रेडनिसोलोन, बीटामिथासोन, कैनाकॉट, एस्कॉर्लिन, हाइड्रोकार्टिसोन, कोई भी एक स्टीरॉइड डॉक्टर आपकी पोजीशन को देखते हुए सिलेक्ट करता है, जो कि आपके जो अंदर की इंफ्लामेशन है उसको ठीक करे, सांस लेने का रास्ता खुले। अब साथ में प्रॉब्लम एक और आ गई है कि रास्ता तो खोल देंगे लेकिन सूजन भी कम कर देंगे, जो अंदर पस फ्लूइड्स आ चुका है उसको भी खत्म करना है, उसको भी ड्राई करना है, उसको भी बाहर निकालना है, उस म्यूकस को। तो एंटी म्यूकैटिक मेडिसिन, जिनको हम लोग ब्रोंकोडायलेटर कहते हैं, ब्रोंकोडायलेटर जो आपके ब्रोंको ट्री को एक्सपेंड करता है, डायलेट करता है ताकि कफ बाहर आ जाए, ऑक्सीजन अंदर जाए और वो प्रॉपर काम करना शुरू करते हैं। एंटीबायोटिक अपना काम करके बैक्टीरिया को मारता है
और ब्रोंकोडायलेटर आपके ब्रोंक्यूल्स को डायलेट करके, जैसे साल्बुटामोल, टर्बुटालिन सल्फेट, एम्ब्रोक्सिल, ये जो है ये आपके लंग्स को, ब्रोंक्यूल्स को एक्सपेंड करते हैं, डायलेट करते हैं और कफ को बाहर निकलने में हेल्प करते हैं। मॉन्टिकुलास्ट एक ऐसा मॉलिक्यूल है जो आपका म्यूकस जो जमा हुआ है उसको रिमूव करने में हेल्प करता है। अब कफ बहुत आ रहा है, अब खांसी भी बहुत है, उसके लिए आपको एंटीटुसिव मेडिसिन साथ में लेनी पड़ेगी, जैसे गुआनफेंसिन है, डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन है, फिनाइल प्रोपोनिन है, गुआनफेंसिन है, डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन है, फिनाइल प्रोपोनिन है। ये सारे एंटीटुसिव मेडिसिन जो है ये आपकी जो कफ की इरिटेशन को करेंगे, एंटीटुसिव रोल करेंगे, खांसी को, उस इरिटेशन को बार बार होने से रोकेंगे और आपके लंग्स को मिलेगा। और एलर्जी सबसे पहले एक रूल आउट द फैक्टर, किस चीज से आपको एलर्जी है उस चीज से आपको दूर हो जाना है। हाँ, एक चीज इसमें देखा गया है कि निमोनिया में, एलर्जिक एस्थमा में, ट्यूबरकुलोसिस में पेशेंट डिहाइड्रेटेड हो जाते हैं, पानी की कमी हो जाती है। सो फ्लूइड बहुत मात्रा में लेना है। गर्म पानी हनी डाल लीजिए, गर्म पानी बार बार पीते रहना है ताकि बॉडी का ऑक्सीजन लेवल भी नॉर्मल रहे, ऑक्सीजन लेवल डाउन ना जाए, डिहाइड्रेशन ना हो और सेकेंडरी इंफेक्शन से आप बच जाए। तो अगर और ज्यादा इसको हम जल्दी ठीक करना चाहते हैं और एस्थमा को आगे जाके ऑक्सीजन ना लेनी पड़े, अभी से हम लोग लंग्स को हेल्दी करना चाहते हैं, तो जैसे मैंने थ्रोट के लिए, टॉन्सिल्स के लिए आपको बोला कि गर्म पानी में नमक डाल के गरारे करने हैं, तो स्टीम, पानी की स्टीम, भाप, ये एक ऐसी नेचुरल पैथी है जो आपके वोकल कार्ड से लेके लंग्स तक, ब्रोंक्यूल्स, ब्रोंक्यूल ट्रेकिया, इस सब की इंफ्लामेशन को कम करने में हेल्प करती है और म्यूकस को बाहर निकालने में हेल्प करती है। स्टीम खुद एक एंटी इंफ्लामेटरी रोल अदा करती है, लंग्स को हेल्दी करने में हेल्प करती है। सो ये था आज की हमारी डिस्कशन कि रेस्पिरेटरी ट्रैक इंफेक्शन है क्या चीज। दो हिस्सों में बांटा, अपर रेस्पिरेटरी, गले से ऊपर, गले से नीचे लोअर रेस्पिरेटरी। अपर रेस्पिरेटरी का हम लोगों ने डिस्कस किया, लोअर रेस्पिरेटरी का डिस्कस किया। ये क्यों होता है वो कारण हम लोगों ने डिस्कस किए, कैसे से बचा जा सकता है, अगर हो गई प्रॉब्लम तो कैसे से ठीक हुआ जा सकता है। सो मुझे उम्मीद है कि आज जो बातें हम लोगों ने की है इससे आपको कुछ सीखने का मौका मिला होगा। अगर अच्छा लगे मेरा बात करने का तरीका और आपसे मेरी बात जैसे हो रही है, क्या आप कंफर्टेबल फील करते हो, आपको कुछ मेरी बातें समझ में आती हैं, क्या आपकी जिंदगी में आपकी बॉडी पे कुछ काम कर सकती हैं, तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब अभी कर दीजिए। अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, नहीं समझ में आए डिसलाइक कर सकते हैं। अगर किसी को प्यार करते हैं, फैमिली में, समाज में, फ्रेंड सर्कल में, तो उनको शेयर कीजिए। मिलेंगे कल फिर, आज के लिए इतना।
नमस्कार, गुड नाइट, सी यू।